एक बहुत बड़े और कलरफुल जंगल में, जहां सूरज लीव्स को गोल्ड के शेड्स से पेंट करता था और ग्रीन के शेड्स से भी रेंजिन बनाता था, वहां एक शानदार लायन रहता था। वो स्ट्रॉन्ग था, उसकी कोट फायरी सनसेट जैसी थी और उसकी आंखों में एंशिएंट फॉरेस्ट की विजडम थी। एक चीज थी जो यूज बाकी सब लायन से अलग बनाती थी। उसकी ब्राउ पर लेफ्ट आई के ऊपर से फेस के साइड तक एक लंबी हल्की सी दाग की लकीर थी। जंगल के किनारे के गांव वाले उसे दाग कहते थे। बच्चे उसे देखकर माओ के पीछे छिप जाते थे। उन्हें उसकी रियल स्टोरी पता ही नहीं थी। लायन का नाम स्कारफेस था। उसका स्कार शर्म का निशान नहीं था, बल्कि करेज और प्यार से भरे एक दिन की परमानेंट याद था। उसने इसे बचपन में अर्न किया था, जब उसने वाइल्ड डॉग्स के पैक से अपने छोटे सिबलिंग्स को बचाया था। जाकम ने दर्द दिया, पर उसने अपनी फैमिली की सुरक्षा जीती। जंगल में मौसम बदले और भारी मॉनसून आए। आसमान ग्रे हो गया, बादल फट पड़े। दिनों तक जमीन पर पानी बरसता रहा। जो पहले हल्की धार थी, वे नदियां उबल उठी। साफ पानी भूरी गुस्सीली लहरों में बदल गया। जंगल का फर्श जाल थाल हो गया, नीचे इलाके डूब गए। खुशी की चहचहाट बेचैन पुकारों में बदल गई। हवा गीली मिट्टी की खुशबू और बारिश की गराज से भारी थी। इस डाउनपोर में एक हीरा माँ और उसका नन्हा फौन मुसीबत में पड़ गए। अचानक धार एक राजिंग नदी बन गई, बहुत तेज धार। फौन बह गया, माँ दार के मारे उसके पीछे कूद पड़ी। सारे जानवर किनारे पर लाचार देखते रहे। आशा धुंधली पड़ी, सिर्फ पानी की गराज सुनाई दी। तभी स्कार नजर आया, उसकी मूंछों से बूंदें टपकती हुई। उसका स्कार गीला और गहरा दिखा, आंखें तेज धार और फौन की जगह नाप रही थी। एक पल में उसके बड़े दिल ने फैसला कर लिया। बिना गरजे, बिना आवाज, वो काम के लिए तैयार था। हर किसी को हैरान कर देने वाली हिम्मत के साथ स्कार रजिंग नाडी में कूद पड़ा। तेज धार ने उसे जोर से टकराया और बहाकर ले जाने की कोशिश की, पर स्कारफेस ने अपने पंजों को कीचड़ी तल में गाड़ दिया। उसकी मसल्स तन गई, नजर सिर्फ उस नन्हे फौन पर टिकी रही। टूटी शाखें और कूदा बहकर गुजरा, पर उसका ध्यान नहीं हटा। उसकी आंखें मकसद पर टिकी रही। वो सीना तक पानी में धीरे धीरे आगे बढ़ा। हर कदम धार के खिलाफ एक जीत था। आखिर वो फौन तक पहुंच गया, जो लगभग डूब चुका था। उसने बहुत नरमी से उसकी गर्दन की ढीली स्किन को पकड़ा, जैसे उसकी माँ उसे कभी उठाती थी। फौन शांत हो गया, जैसे मदद मिल चुकी हो। वाजान के साथ मुड़ना मुश्किल था, पैरों में कंपन थी, पर वो रुका नहीं, बैंक की ओर धकेलता रहा। पहली बार जमीन छुई और फौन को माँ के पास रख दिया। जानवर खामोश हैरत में देखते रहे और स्कारफेस चुपचाप जंगल में गायब हो गया। स्कारफेस के हेरोइक एक्ट की खबर जंगल में आग की तरह फैल गई। बंदर चहचहाए, परिंदे गीत गाए, हिरानों ने कहानी बांधी। गांव तक कहानी पहुंची। बच्चे डरा हुआ नहीं, उत्साहित होकर बोले। अब स्कार डराता नहीं था, यूज हीरो के निशान की तरह देखा जाने लगा। जानवर उसे सिर्फ शिकारी नहीं, रक्षक समझने लगे। डर की जगह आंखों में सम्मान और कृतज्ञता थी। उसका दाग सम्मान का पड़क लगने लगा, हिम्मत का प्रमाण। गांव के बच्चे अब उसे जिज्ञासा से देखते थे। एक छोटे बच्चे ने जंगल किनारे पत्थर पर गुड़ छोड़ दिया। स्कारफेस अपने चुपचाप तरीके से इस भेंट को स्वीकार करता। सुबह तक वो गुड़ गायब होता। बच्चे उसे स्कारफेस थे ब्रेव कहने लगे। स्कार उसकी कहानी बन गया। सबको समझ आया, बुक को कवर से नहीं, शेर को दाग से नहीं जांचो। ये दाग न क्रूरता की, बल्कि बलिदान और भलाई की दस्तान था। स्कारफेस ने सिखाया, ट्रू स्ट्रेंथ सिर्फ ताकत नहीं, मदद का साहस है। उसका स्कार उसे बदसूरत नहीं, खूबसूरत बनाता था। उसके नोबल दिल का नक्शा। साल बीती, स्कारफेस बूढ़ा होता गया। चलना धीमा हुआ, कोट का ऑरेंज हल्का पड़ा, पर आंखों में ज्यादा ज्ञान और दया चमकने लगी। वो रजा बना रहा, सिर्फ ताकत से नहीं, बल्कि प्यार और सम्मान से जो उसने कमाया था। नौजवान उससे सीखते, रजा होना रक्षा और देखभाल है। उसकी कहानी, खासकर नडवाली, दोहराई जाती। उसका स्कार जंगल का मशहूर प्रतीक बन गया। त्वचा पर लिखा सबक, दिखावा धोखेबाज हो सकता है। एक स्कार, एक लिंप, ये निशान इंसान या जानवर की कीमत नहीं बताते। बुजुर्ग बच्चों से कहते, जल्दी जज मत करो, स्कारफेस को याद करो। असल खूबी कामों में है, रूप में नहीं। जो दाग कभी अलग करता था, वही उसकी पहचान बन गया। दर्द पर जीत, साहस का चयन, शक्ति का सदुपयोग, ये ही उसकी विरासत थी। उसे ना शोहरत चाहिए थी, ना तारीफ, उसका इनाम शांति थी। सबक साफ है, हमारी अलगियत ही हमें महान बना सकती है। असली शक्ति दया और बहादुरी में बसी है।